आज मैं आपके लिए एक कीबोर्ड विद माउस लेके आ गया हूं। सबसे पहले इसका बॉक्स ओपन करते हैं, तो चलिए ओपन करते हैं आपके सामने। ये देखो भाई साहब, इसमें हमारे पास आ गया एक अदद माउस और एक अदद ये कीबोर्ड, जो कि बहुत ही ज्यादा प्रीमियम है। हाँ, और साइज की बात की जाए, साइज भी बहुत ज्यादा कम है। यार ये मिनी कीबोर्ड देख के तो मेरा दिल खुश हो गया यार। देखो कितना ज्यादा छोटा है और देखने में बहुत ज्यादा क्यूट लगता है। हाँ, इसके बैक पे हमें ये यहाँ पे एक इसके सेल का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे एक सेल इंक्लूड करना पड़ेगा हमें। और माउस में भी ये देखें, माउस की बैक पे ये देखें, इसे ओपन करते हैं, यहाँ पे दो सेल इंक्लूड करने पड़ेंगे और ये इसकी वायरलेस चिप है। माउस क्वालिटी यार एवरेज है, गेमिंग के लिए इतनी बेस्ट नहीं है। बाकी ये है कि इतनी भी बुरी क्वालिटी नहीं है इसकी। ये देखें, फिर आगे लीजिए।